क्या आपने कभी नोटिस किया है कि ये अचानक से हिचकी क्यों आने लगता है? असल में हिचकी तभी आता है जब हमारे शरीर के सांस लेने वाली मांसपेशी अचानक से कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, जिसमें फेफड़ों से हवा तेजी से जाती है और वोकल कॉर्ड बंद हो जाता है, जिससे हिचकी जैसा आवाज निकलता है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि कभी कभी बहुत तेज हंसने से भी हो जाता है। तो अगली बार जब भी हिचकी आए तो याद रखिए, ये आपके बॉडी का छोटा सा सिग्नल है, ना कि आपकी वाली याद कर रही है। लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।